पहले ये रील देखो, फिर कमेंट्स के मजे लेंगे। और मेरे को छोड़ा था 7:15 बजे। अच्छा, वो किसी और का हो गया 7:45 का। आपने लापरवाही का नतीजा। बेवफा का दिल काट के देखना है, वो किसके लिए रोया था कल रात को। उस बेवफा का दिल काट के देखना है, वो किसके लिए रोया था कल रात को। ये आजकल सबको क्या हो गया है, ये सारे लोग किधर जा रहे हैं। बुरे लोगों की हो रही है उम्र लंबी, अच्छे लोग मर जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दीदी आ गई अपने रोल में। वो सब ठीक है, लेकिन शादी करने पर सब लोग सुधर जाते हैं। जिसने कहा उसको ढूंढो।